मुझे ये बताएं कि 1 to 5 के नॉर्मल इंजन पे खर्चा कितना आ जाता है, और अगर कोई 70 का करवाना चाहता है तैयार इंजन तो उस पर कितना खर्चा आ जाता है? CD 70 पे तकरीबन सर तो लोग 1 to 5 का इंजन तैयार कराना चाहते हैं, चाहे 70 है या 1 to 5 है। ये भाईजान एक मैकेनिक है खुर्रम भाई, बहुत ही फेमस भी हैं और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के मैकेनिक हैं। बड़ा अरसा गुजर चुका है इस फील्ड के अंदर, तो इनसे गपशप करते हैं। ये अभी 1 to 5 का इंजन जो है वो तैयार कर रहे हैं। ये साथ आप देख लेंगे कि ये इसका इंजन नीचे उतारा है इन्होंने। खुर्रम भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, माशाल्लाह आप आज इंजन तैयार कर रहे हैं और तकरीबन तैयार हो गया है ना? जी जी। बहुत सारे सवालात मैं आपसे करूंगा इंजन के हवाले से, चाहे 70 या चाहे 1 to 5। मुझे ये बताएं कि 1 to 5 के नॉर्मल इंजन पे खर्चा कितना आ जाता है? 1 to 5 के इंजन पे जी खर्चा तकरीबन 2-3 किस्म का है। अच्छा, पहली किस्म का बताइएगा कौन सा? पहली प्रायोरिटी तो हम खुद देते हैं जी, जेन्युइन सामान को डाले ताकि उसकी कोई लिमिट होती है। ठीक है, ठीक है, जेन्युइन डालेगा उसकी एक लिमिट है, चलता है वो, मतलब एक ब्रांड है। 1 to 5 में कौन सी कंपनी का डालना चाहिए? 1 to 5 में एटलस का ज्यादा से इस टाइम एटलस का डाल रहे सामान। अच्छा, एटलस का जेनवन। जी जेन्युइन। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि पहली किस्म जो आप बता रहे हैं कितनी किस्म का है? वो पहली किस्म क्या है? पहली किस्म एटलस है जी। एटलस होंडा का अपना जो 7 लाख के आता है सामान, वो होता है। ठीक है, उस पे तकरीबन ना करते तकरीबन 30 से 35 हजार रुपए आ जाता है। हाँ, अगर बिल्कुल बिल्कुल खचका हुआ हो इंजन तो। ठीक है। ठीक है, अगर कोई नॉर्मल, मतलब फॉर एग्जांपल इसका प्लेटें डाल के अगर निजाम चल रहा है तो हम चला देते हैं। ठीक है। ठीक है, हाउसिंग नहीं डालते। मुकम्मल इंजन का बता रहे हैं, जेनवन डाल के? बिल्कुल जेन्युइन स्टैंडर्ड पे इंजन करते हैं। ठीक है, तो 30 से 35 हजार। 35 हजार रुपए लगती है। ठीक है, तो कोई थोड़ा बहुत अगर कोई उसमें चीजें ठीक भी हो, चीजें अगर ठीक हो तो डिफरेंट आ जाता है जी 5 से 7 हजार रुपए का। 5-7 हजार रुपए, यानी कि 20 से 25 के लगभग कर लें। अब 25 हजार रुपए फिर भी लगते हैं। लगते हैं? हाँ, जिसपे जो सामान है वो डलता ही डलता है। अच्छा, तो मुझे ये बताएं कि 1 to 5 के बारे में अक्सर लोग कहते हैं 1 to 5 चढ़ाइयाँ नहीं चढ़ता। चढ़ाई नहीं चढ़ता, उसकी क्या वजह? पिस्टन का मसला होता है, क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, किस चीज़ का? बात इस तरह जी के क्लच प्लेट का इशू सबसे पहला आता है। ठीक है। दूसरा, गाड़ी करंट पूरा होना चाहिए। ठीक है। ठीक है। और पिस्टन का प्रेशर, वालों का प्रेशर पूरा होना चाहिए। ठीक है। ठीक है। ठीक है, ये काम है बस। ठीक हो गया। मुझे ये बताइएगा कि बहुत सारे लोग अल्टर भी कराते हैं, वो क्या रेसिंग के लिए कराते हैं वो, या चढ़ाइयाँ ज्यादा चढ़ाने? अल्टर करवाते हैं जी लोग, लेकिन मैंने कभी जिंदगी में नहीं किया। अच्छा, हाँ। अल्टर नहीं कराना चाहिए वैसे? नहीं कराना चाहिए, उसकी कोई लाइफ नहीं है। अच्छा, तो अगर कोई बंदा, ये तो हो गया जेन्युइन चीजें, अगर कोई बंदा